हेलो गाइस, वेलकम टू पाकिस्तानी यूनिक रिएक्शन। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे। मेरा नाम है मुदस्सिर, नाम बशीर। सो गाइस, एक तरफ है आज पाकिस्तान की लग्जरी ट्रेन की साफ सफाई कैसी होती है, क्लीनलीनेस, उसके अंदर हाइजीन कैसे होती है, एक तरफ हम वो देखेंगे। दूसरी तरफ एक भारत की नॉर्मल ट्रेन है। देखो यार, लग्जरी ट्रेन है तो भारत में अलग लेवल है ना, अलग लेवल। आज हम एक तरफ पाकिस्तान की लग्जरी ट्रेन की साफ सफाई क्लीनलीनेस देखेंगे और दूसरी तरफ इंडिया की नॉर्मल ट्रेन है उसकी साफ सफाई और क्लीनलीनेस, उसके अंदर क्या सफाई है, सब कुछ देखेंगे। बहुत ज्यादा मजा आएगा। ओरिजिनल वीडियो का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो स्टार्ट देखते हैं भाई। पहले दिस ओवरनाइट ट्रेन इन पाकिस्तान हैज एन अमेजिंग सीक्रेट हिडन अवे बिहाइंड ऑल द आउटडेटेड कैरिजेस इज अ लक्जरी ऑनबोर्ड रेस्टोरेंट। We'll be going for a ride on this little-known train, the Bahauddin Zakaria Express, for an incredible journey through Pakistan. I'll show you where I'm sleeping for the night, the unexpected buffet breakfast, and even some unwanted guests sharing my room. This is going to be a crazy ride, so join me for the journey on Pakistan's secret luxury dining train. Hello and welcome back to another video, where today I'm at Karachi City Station in Pakistan, and I'm going to be catching the Bahauddin Zakaria Express up to Multan in business class. Now this isn't the most prestigious or the fastest train in Pakistan. However, it does have a very special thing in the consist, and that's the premium lounge restaurant. It's going to be an interesting journey up to Multan. Let's go. Karachi City is the secondary station here in Pakistan's biggest city. It serves as a terminus for long-distance trains, running all the way from Pakistan's northernmost railway lines. The station first opened in 1861, with Pakistan then under British control, while the current building was constructed in 1935. Karachi City has a ticket office for long distance trains. Reserving in advance is well advised due to trains often selling out. This ticket office also featured some ticket machines, however, these were not working. Well, let's head over to the platforms and see what's happening over there. Before accessing the train, you must first pass through a metal detector, though the armed guards were busy having a chat, so I left them to it. The station has six platforms in total. Four of them are terminal platforms, which feature a canopy and a few benches, as well as some counters selling hot and cold drinks and some packaged snacks. The other two platforms are found by first crossing a car park, walking down a narrow alley, and then across some tracks. However, these platforms are rarely used for passenger service, thankfully. Anyway, whilst I was off looking around, my ride for tonight has pulled into the station, and it's got one of the brand new premium lounge restaurant cars that I cannot wait to try out. Our train is nearly 20 carriages long today, with travel options ranging from modern air-conditioned sleeper rooms to these outdated and fully open carriages with the lowest fare. In fact, this train is so long that passengers in the front carriages must walk along the track and climb up from there. Up front for today's journey is a Pakistan Railways AGE-30 diesel locomotive. These 28-year-old locomotives were built in Pakistan, under license from Adtrans and General Electric, and are nicknamed Blue Tiger. I'm travelling in business class today, having booked carriage 6. However, the only business class carriage was carriage 5, and after a bit of discussion, the staff all eventually agreed that this was in fact the right one. After boarding and making my way down the corridor, I found my room for the night. Business class features compartments with 6 beds, but I've reserved the entire room for myself tonight. Today's route sees us heading northeast, stopping at many stations in the Sindh province through the night, as we loosely follow the Indus River before crossing into the Punjab province in the morning. Journey time is scheduled to be 17 hours exactly, covering 929 kilometers, or about 577 miles. We eventually end up departing some 15 minutes late for no apparent reason, beginning our epic journey to Pakistan's south. Unfortunately, by now, it's already dark in Karachi, with only its skyscrapers being visible. And after around 15 minutes, we make a stop in Karachi Cantonment, the city's other major station. Right, as there's nothing to see out of the window, let's head to the premium lounge restaurant car for something to eat. Most of the more prestigious trains in Pakistan have a restaurant car of sorts, but none of them are very luxurious. However, the premium lounge is a welcome change, with an ornate and stylish design that really does impress. Not long after sitting down, the service staff come around with the menus. The premium lounge has a large variety of dishes, with Western options such as pizza and burgers, and of course plenty of local Pakistani dishes too.
four drinks, I ordered a fresh orange juice and a bottle of water. Yeah. Trains in Pakistan are really rough riding, thanks to the poor quality track, so it was a challenge not to spill this. Things soon arrived, starting off with two plain naans, while my main dish was the shahi palak, a dish consisting of spinach and cream cheese. The total cost for this, including the service charge, was 2,472 Pakistani. This is quite expensive by local standards, but understandable, as it's a premium restaurant on a train. We'll be back in the restaurant for breakfast, but with my nice evening meal finished, it's time to head back to my room and have a look at my bed for tonight. Unfortunately, the light in my compartment was not working. But the onboard maintenance team was soon sent to my compartment to rectify this fault. We'll have a proper look at the rather basic features this room offers in the morning. But for now, this is my bed for the night. This had a little bit of padding available, nothing luxurious, but just about acceptable. Bed sheets are not included and are not available. Though you can rent a soft pillow for a very small extra charge. Rent isko bhi karna hai. After a long day exploring, I thought I'd try to get some rest. Kya service though I must admit, this wasn't very easy considering how rough the train was. But the poor levels of comfort got even worse when I discovered that I wasn't actually alone in my compartment. I found a cockroach right next to me on my pillow. Yuck. And this one wasn't alone either. As a quick inspection of the room revealed there were loads of these little guys crawling around the entire compartment. I did eventually get to sleep a few hours later at around 23:30. After a restless night, I awake at around 6 o'clock. As I didn't really fancy lying in bed with the cockroaches any longer, I decided to head to the doors and watch the passing scenery. And wow! I'm so glad I did, as there was an incredible sunrise this morning. We're now slowing down into our first stop of the morning, this being Rahim Yar. It's amazing to think that most people have never heard of this city, despite it having a population of over 500,000. Anyway, it's soon time for a morning cup of tea, with vendors frequently passing through the train. This cost 50 Pakistani rupees, which I think is a pretty good deal. I'm really looking forward to seeing how breakfast on board works out, as from what I've heard, it's an open buffet. But first, let's take a look around the room. These business class rooms each fit up to 6 people, with additional bunks folding out from the walls. By day, all passengers sit on the lower bunk, which was pretty comfortable. Folding out the other berths for nighttime is very easy. Though I don't think I'd want to sleep on this one, it seemed flimsy. And beware, personal space is limited. The head end of the room features a luggage storage area, and also serves as the ladder for the upper bunk. More luggage space can be found on the floor beneath the lower bunk, but this will be shared with a horde of cockroaches. In the center of the room, you'll find a table. And on each side of this, there's a drinks holder. Now, despite this carriage being built in 2013, this room has no proper power sockets. You can find a couple of USB sockets beneath the table, but these were temperamental. Next to this was the volume adjustment for something. I have no idea what this is for. And down here, there is meant to be a bin, but it was missing for some reason. Above the window, there are 4 sliding coat hooks. The window itself has a blackout blind, and I have to say, this was really effective. And if you want more light, there's a switch for that on the wall, as well as controls for the room's fan. Back outside, it's suddenly become very dull and miserable. Let's head down to the premium lounge again for breakfast. Anyone on the train is welcome to visit the premium lounge, though it's a very long walk from the economy class carriages at the far end of the train. Don't worry though, I'll be heading down to take a look at this train's cheapest carriages just after breakfast. And speaking of breakfast, here is the onboard buffet option. I've never seen this on the train before, and I thought it was really cool. Cereals and bread were available, but more substantial breakfast foods could also be found in the silver trays here. I kept things simple with a bowl of cornflakes and some bread and butter. The only drink included was this infused water, refreshingly served chilled.
The staff also insisted I try the spiced chai for free, and it was fantastic. Breakfast was 1,150 Pakistani rupees, including the service charge. I think this is pretty good value for money, especially if you have more to eat than I did. As breakfast finishes, we pull into another one of our station stops. This is Samasata Junction, where we were supposed to arrive at about 9. As it's now 10:30, we're running about an hour and a half late. Good thing I didn't have anything planned later today. It's nice to get off and stretch your legs at stops like this. But make sure you don't miss the train as it departs. By the way, if you know what the metal frame and cables surrounding the train here are, then please let me know in the comments. As we pull out of Samasata Junction, we also catch a glimpse of one of Pakistan's military trains, used for carrying military personnel to and from their duties. Looks like the fog has cleared, allowing an excellent view of our powerful locomotive hauling this long train. Let's have a look around the rest of the train. In the corridor of business class, you can find small folding seats to sit and enjoy the passing scenery. At the end of the business class carriage, you'll find a pair of toilets. One of these is a squat toilet, as shown here. The other is a Western-style toilet. Though as it was absolutely filthy, I really wouldn't want to touch it, let alone sit on it. There was a soap dispenser, but this was empty. However, the water was working fine. It's always a good idea to bring hand sanitizer when traveling. Just a single carriage on this train is business class, with the rest featuring open sleeping carriages. These AC standard carriages aren't as private as compartments, but are a fair bit cheaper. Economy class is similar to AC standard, but without the air conditioning. This is the cheapest option at much less than half of what I paid. But the cost of my ticket will have to wait, as we're now just about to cross the Empress Bridge over the Sutlej River. The Empress Bridge opened in 1878, and I have to say, the construction reminds me of the 4th Rail Bridge in Scotland. This epic bridge crossing was easily one of the highlights of this railway journey, and an experience I won't be forgetting anytime soon. Our journey through central Pakistan continues, as we make our way through the country's most fertile landscapes, owing to how close we are to the Indus River. Despite having 26 stops, this train is still an express, and there are many smaller halts en route that we pass through at speed. Well, by local standards anyway. Not that I'd want to go much faster when the ride is already so rough. The next station is Lodhran Junction. It's situated in a smaller city of just 120,000 people, though sees a lot of trains due to the three lines that converge here. At the far right is the little used branch line to Raiwind, while this line here avoids the city of Multan. One of our last stops is in the village of Zarif Shahid. Now this station is interesting, as it seems like they decided to build the platform a few meters away from the track. Now on to how much this journey cost. One ticket in business class is 6,800 Pakistani rupees, and I think this is a reasonable price for the journey. Though of course, I bought all six berths in the room, which was considerably more expensive. एवरी डे कितना स्पेंड करते हैं टू रन दिस ट्रेन लगभग 14 लाख आप मान लीजिए जो मैंने ऑनलाइन पढ़ा है और अर्निंग पैसेंजर से कितनी होती है लगभग सफाई देखो पब्लिक आज की डेट ऑफ जर्नी 8 जुलाई सुबह के बज रहे हैं मान लीजिए 5 और इस वाले ब्लॉक की शुरुआत होने जा रही है लखनऊ जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर 6 से सफाई अंदर देखिए इंडिया की सबसे पहली प्राइवेट ट्रेन दैट इज दिल्ली लखनऊ तेजस एक्सप्रेस जिसको लॉन्च किया गया था आप कह लीजिए अक्टूबर 2019 में ऑन द ओकेजन ऑफ नवरात्रि इस ट्रेन को लगभग मान लीजिए 3.5 साल 3.5 ईयर्स कंप्लीट हो चुके हैं और बिकॉज मैं वंदे भारत लेकर आया लखनऊ चलिए आज आपके सामने एक रिव्यू व्लॉग बनाया जाए कि 3.5 ईयर्स के बाद इस इंडिया की पहली
तेजस एक्सप्रेस की कंडीशन मेंटेन रखी है सर, मैं ट्रैवल कर रहा हूं एग्जीक्यूटिव क्लास में, तो पूरा ट्रेन को तो आपको पता है वैसे नहीं होती है, लेकिन आपके सामने रिव्यू ब्लॉग आपके सामने आने वाला है। देखिए वंदे भारत इनॉग्रल जर्नी, रेलवे का पूरा ध्यान इस समय वंदे भारत पर है, बट क्या इंडिया की जो पहली तेजस एक्सप्रेस है, प्राइवेट तेजस एक्सप्रेस, उस पे ध्यान दिया गया क्या, आज वो देखेंगे। ब्लॉग की शुरुआत करें, नहीं देखिए आपको स्टाइल पता था, कमॉन हेडफोन लगाइए, डिवाइस दीजिए फुल स्क्रीन और अगले कुछ टाइम के लिए सब कुछ भूल जाइए। मैं हूँ आपके साथ, आप हैं मेरे साथ और हम दोनों हैं हैशटैग इंडियन रेलवेज के साथ। तो अभी तो खैर काफी टाइम है, ट्रेन को प्लेटफॉर्म पर लगाया जाएगा, फिर आपको इंटीरियर वगैरह सब कुछ पूरी कंडीशन आ जाएगा की पहली प्राइवेट ट्रेन की दिखाएंगे। तो मेरा नाम है डोलेश और आप देख रहे हैं 200 जर्नी। ठंडी ठंडी हवा चल रही है, कितने साफ सुथरे तेजस एक्सप्रेस और शताब्दी एक्सप्रेस का यही है। अगर आपको बोर्ड करना है आपको सुबह सुबह जल्दी उठना है, ट्रेन है करीब 6 बजे के आसपास की, और आप सोचिए दिल्ली और लखनऊ के बीच अगर आप जर्नी प्लान करें तो लखनऊ से आपको मिलेगी सुबह शताब्दी, सुबह तेजस एक्सप्रेस, दिल्ली से आपको मिलेगी शताब्दी और शताब्दी एग्जीक्यूटिव भी है प्लस अनुभूति क्लास भी है। तो अगर आप नवाबों के शहर लखनऊ और देश की राजधानी दिल्ली के बीच ट्रेन जर्नी प्लान कर रहे हैं, ये वाला ब्लॉग देखिएगा। कॉस्टिंग, इंटीरियर जैसा मैंने आपसे कहा, एग्जीक्यूटिव का मैंने कितना पे किया है आपको पूरा सब डिटेल में बताया जाएगा। एक अगर आप डीजल लोको आप यहाँ देख सकते हो और एक डीजल लोको आप यहाँ देख सकते हो, और जब भी आप ट्रेन जर्नीज कर रहे हैं प्लेटफॉर्म पर है, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आस पास साफ सफाई बनाए रखें। लखनऊ जंक्शन स्टेशन कोड हो गया LJN82501 की आपके सामने फुल जर्नी, पहले भी मैं इसमें ट्रैवल कर चुका हूँ बट बिकॉज लखनऊ आया तो सोचा चलिए आज आपके सामने तेजस एक्सप्रेस की क्यों ना एक जर्नी दिखाई जाए। भाई यहाँ का वेदर बहुत सही है, सुबह सुबह का सबसे अच्छी बात है ब्लॉगिंग करने में, आज मजा आया। बस ट्रेन आ जाए आपको ट्रेन दिखा दें और फिर सबसे अच्छी बात है यहाँ पर आप देखोगे रोशनी हो चुकी है और यहाँ पर हमारी प्राइवेट तेजस एक्सप्रेस यहाँ पर आपके सामने। ये हो गया मैं फोर्ट, चलते जाइए। मेरे को लगा था कोच थोड़ा उस तरफ आएगा बट कोच ज़्यादा आगे की तरफ है, और बिकॉज आपको बता दूँ ये है एग्जीक्यूटिव की जर्नी, एग्जीक्यूटिव कोच आपको मिलेगा बिल्कुल लास्ट की तरफ। ये देख लीजिएगा तेजस एक्सप्रेस आपके सामने, यस 82501, ये हो गया लगभग टाइम देख लीजिए 5:30 ऑन स्क्रीन, तो मैं तो कहूँगा बिल्कुल राइट टाइम हमारी तेजस एक्सप्रेस को प्लेटफॉर्म पर लगा दिया गया है। अंदर चलेंगे, सबसे पहले सीट पकड़ेंगे और फिर आपको पहले मैं इंटीरियर दिखा दूँ जरा। तेजस एक्सप्रेस में ट्रैवल किए काफ़ी टाइम हो गया, मेरे हिसाब से EC2 यही होना चाहिए। करंट वक्त आपको बता दूँ इट इज़ 5:50 अगर आप देखोगे, डिपार्चर टाइम है 6:05 का। अभी हमारी तेजस एक्सप्रेस में सब खाना पीना वगैरह लोड किया जा रहा है, पैसेंजर्स अभी भी वेट कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत टाइम यहाँ लगने वाला है। आपको बता दूँ तेजस एक्सप्रेस का डिस्टेंस हम कवर करेंगे अराउंड 500 किलोमीटर्स, टाइम लगेगा 6 आवर्स 6.5 आवर्स समवेयर आप मान लीजिए, और इसमें कोचेज का आपको बताऊँ तो करीब आपको 11 कोचेज मिलेंगे चेयर का और 2 मिलेंगे आपको एग्जीक्यूटिव। तेजस एक्सप्रेस के डोर से वो भी लेट, आपको जरा एक छोटा सा इंटीरियर जरा मेरे को दिखाना है। देखो दिस इज तेजस एक्सप्रेस, भैया साफ सफाई बनाए रखना। देखो ये चेयर कार का टूर आप जगह देखो 3x2 का कॉम्बिनेशन, और इसमें आई गेस पैसेंजर कैप्सूल भी आपको मिलेगा, इसमें बैठ के जाना हो गया। और दिस इज तेजस एक्सप्रेस, तो इसमें आपको पेंट्री कार कोच नहीं है बट यस हर कोच में आपको मिलेगा मिनी पेंट्री कार। आपको हो गया है वॉशरूम और प्लस आपको दिखा दूँ एग्जीक्यूटिव, ये हो गया अगेन वॉशरूम इस तरफ आप देखोगे। और यहाँ पर सबसे पहले दिखा दूँ जिस कोच में ये एग्जीक्यूटिव EC1 जिसमें हम ट्रैवल कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर्ड इन February 2019, दिस इज ऑटोमेटिक डोर्स अगर आप नियर बाय जाओगे। यस ये देख लीजिएगा 2x2 का कॉम्बिनेशन, आई गेस इसकी पैसेंजर कैपेसिटी हो गई आपके सामने करीब 56 या 58, 2x2 का कॉम्बिनेशन आपको मिलेगा। बट ये हो गया एकदम जबरदस्त, लगेज हो गया, चार्जिंग पॉइंट वगैरह अभी आगे देखते जाएंगे, कंफर्टेबल सीट्स है भाई, आपको आगे बताएंगे क्या क्या टांग रखने वाला भी है मतलब, हां बट एकदम फर्स्ट क्लास इंटीरियर ये कहना पड़ेगा इतने साल बाद भी तेजस एक्सप्रेस का मेंटेनेंस वगैरह अगर आप देखोगे मेरे हिसाब से एकदम सही। दिस इज शार्प 6:10 और तेजस एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 6 से रवाना होने की तैयारी, ज्यादा डोर्स लॉक निकले और डोर्स हो गए लॉक आपके लिए ढेर सारा एंटरटेनमेंट। देखिए आपको स्टाइल पता था आपके लिए ढेर सारा इंफोटेनमेंट, और आपको इस तेजस एक्सप्रेस की बता दूं एवरेज ऑपरेटिंग स्पीड जाएगी आप मानिए अराउंड 80 किलोमीटर पर आवर। सबसे अच्छी बात है जो ट्रेन में साफ सफाई है अभी तक तो मैं बहुत अच्छी जर्नी किया है। शुरुआत हुई देखिए लखनऊ से, करंट
करंट ऑपरेटिंग स्पीड देख लीजिएगा अराउंड 110 किलोमीटर पर आवर, जो इस जोन में आप कह रही थे फिलहाल अलाउड है। आप देखोगे यहाँ फर्स्ट क्लास एग्जीक्यूटिव में सफरनामा चल रहा है। फिलहाल अभी कुछ सीट्स खाली हैं, मे बी कानपुर से बोर्ड करेंगे। यहाँ पर हमारी एकदम गर्मा गर्म चाय कॉफी अब सर्व की गई है। ये हो गया आपको बता दो, ये सब जो हमने टिकट लिया तकरीबन 4 साल होने वाले इसमें इंक्लूडेड है। तो मैंने सोचा चलिए आपको ये भी दिखाई दी जाए दिन की शुरुआत, एक सफर की शुरुआत। अभी तो मुश्किल समय निकले आधा घंटा में सब कुछ टिकट में इंक्लूडेड होता है। उस भाई ने 4000 का 5000 का तो खाना खाया है, इसलिए आपसे खाली 2-2.5 का एक और 11 चाय पीते जाए, मतलब 4000 सुपर 4000 कर लो। हां भाई कानपुर में आपका स्वागत है। स्टेशन की शुरुआत हुई 1930 में, इलेक्ट्रीफाई किया गया 1970 के आसपास। तेजस एक्सप्रेस 8250 बनाई है प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे, स्टेशन कोड CNB, बिल्कुल राइट टाइम 5 मिनट का हॉल्ट है, तो अपने को गेट का कोई भी टेंशन नहीं। जोन आपको बता दूं, नॉर्थ सेंट्रल जोन हो गया ये आराम से, और डिवीजन हो गया आपका ये अलाहाबाद। एक्चुअली कोच क्या लास्ट में कोशिश करेंगे अगर आपको आगे लोगो दिखा पाए और टाइम मिलेगा। और कानपुर इंडिया का वन ऑफ द बिजिएस्ट रेलवे स्टेशन आप कह लीजिए। यहाँ पर देखिए कुछ पैसेंजर्स बोर्ड कर रहे हैं, आवाज कुछ ज्यादा ही है, पैसेंजर्स बोर्ड कर रहे हैं। कानपुर का आपको बता दूं, यहाँ पर आपको मिलेंगे 10 प्लेटफॉर्म्स, इलेक्ट्रिक लोको शेड आप देख सकते हैं, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वर्ल्ड्स का लार्जेस्ट इंटरलॉकिंग सिस्टम। प्लेटफॉर्म नंबर 5 से ट्रेन रवाना होती हुई सिग्नल दे दिया गया है, चलिए रवाना होने के लिए तैयार। यार कितनी कंफर्टेबल जर्नी होती है इनमें। हाँ भाई तेजस की करंट ऑपरेटिंग स्पीड हाईएस्ट अराउंड 130 किलोमीटर पर आवर। यहाँ पे देख लीजिएगा एग्जीक्यूटिव में फर्स्ट क्लास सफर, और ये देखिए यहाँ पर ब्रेकफास्ट सर्व किया गया है। ब्रेकफास्ट कहीं नहीं मिला आपको, बता दूँ हमने एक्स्ट्रा ऑप्शंस लिए हैं, उसके लिए हम एक्स्ट्रा पे भी कर देंगे, बट आपको दिखाने के लिए कि यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन है। एक नॉन वेज में आपको ऑमलेट दी जा रही है, यहाँ पर ये परांठे हो गए, ये कॉर्नफ्लेक्स हो गया, ये कटलेट, ये जूस, फिर ये साउथ इंडियन में आपको ये दिया गया है मेदू वड़ा, ये पोहा हो गया, ब्रेड हो गई, मिस्टी दही हो गया, और एक और आइटम है ये है उपमा, उपमा भी यहाँ पर दिया गया। सोचिए इतना पूरा भाई साहब, ये लग्जरी तो वंदे भारत में भी नहीं है। मतलब सोचिए 3.5 साल बाद भी तेजस एक्सप्रेस में इंडिया की फर्स्ट कॉर्पोरेट ट्रेन आप कह लीजिए। वेल मेंटेन्ड, खाना भी जबरदस्त, सर्विसेज इतना मस्त, फूड आपको सर्व किया जा रहा है। आपको फूड नामा मैंने दिखा दिया, अब जरा टेस्ट और करते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। बट आप देखो मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आइटम भाई साहब, मज़ा आ गया। सोचना पड़ेगा कि क्या खाना है कितना खाना है इतना यहाँ पर फूड ऑप्शन दे दिया गया है पहली बार, वेज और नॉन वेज दोनों। सबसे पहले टेस्ट करेंगे पोहा। और आपको बता दूँ ये जो आप सब खाना पीना देख रहे हो, इस वाली तेजस एक्सप्रेस का बोर्ड किया गया है कानपुर से। बस ये पराठा और टेस्ट करना चाहेंगे, मेरे को लग रहा है ये ब्रेकफास्ट और लंच, ये हो गया ब्रंच। और आपको बता दूँ अराउंड मानिए 900 पैसेंजर्स ऑन बोर्ड है, तो 900 लोगों का खाना तेजस एक्सप्रेस में कानपुर से बोर्ड किया गया। लाजवाब। सबसे अच्छी खुशी ये है कि इतने दिनों बाद भी तेजस एक्सप्रेस में खाने पीने का, पैसेंजर्स का साफ सफाई का ध्यान रखा जा रहा है। उम्मीद यही है कि आने वाले टाइम में वंदे भारत का भी यही होगा, बिकॉज आपको पता है इंडियन रेलवे का पूरा फोकस वंदे भारत पर है। मज़ा आ गया, कटलेट और दे दिए उन्होंने विद थोड़ा वेजिटेबल्स, खड़ी है कोई भी चीज ले सकते हो। हां अगर लोग काम रोटी पड़ रही है कुछ भी, हां वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। ऐसा लगता है पूरा इसको खाने में महाराजा थाली दे दी इन्होंने, महाराजा सही बात, इसको खाने में मेरे को आधा एक घंटा लग जाएगा। भाई जी इनका ख्याल कैसे रखा, हमारा कैसे आया था, दिल खुश है देने के लिए। पहली बार हुआ है ट्रेन में, और ये तो भाई पहले नहीं मिलता था। सोचो पहले इतना हमने मजा आ गया, साउथ इंडियन हो गया, पोहा ऑमलेट भी हो गई। बस एक बंद कर दे अब खाएंगे। करंट वक्त आपको बता दूं लगभग 11, मुझे लगा था सिर्फ यहाँ पर नाश्ता ब्रेकफास्ट सर्व किया जाएगा, बट अगर आप देखोगे वापस यहाँ पर इन्होंने खाने पीने में हल्का सा मिनी स्नैक्स आप कह लीजिए, वापस चाय मैंने लिया है, केक दिया गया है, यहाँ पर ये समोसा आपको बता दूं ये भी कानपुर से बोर्ड किया गया है। तो आप देखोगे एग्जीक्यूटिव में शायद एग्जीक्यूटिव चेयर कार में डिफरेंस हो सकता है, जब भी आप बुकिंग कर रहे हैं प्लीज़ देख लीजिएगा। ये देखो जितने पैसेंजर्स हैं सबको एक बार फिर से कुछ हल्का पानी सर्व किया गया है। ज़रा समोसा वगैरह चाय वगैरह टेस्ट करते हैं। जैसे एक बार फिर से पकड़ी रफ्तार आपको बता दूँ, कानपुर से गाजियाबाद का लगभग 400 किलोमीटर का नॉन स्टॉप रन, और वापस आ गए यहाँ पर आराम से भैया चाय या कॉफ़ी, क्या बात है। और एकदम गर्मा गर्म इन्होंने समोसा और दे दिया, और नॉर्मल ट्रेन है, रेगुलर ट्रेन, खाते रहिए। लग्जरी तो वो महाराजा एक्सप्रेस वो होती है, ये नॉर्मल एक ट्रेन है यार।
एंड इफ द लग्जरी ट्रेन 6-7 ट्रेन है लेकिन उसके फिर देख लो इसी के साथ यार वीडियो खत्म यार आपके सामने है सब कुछ देखो हमारी लग्जरी ट्रेन देखो जिसके अंदर 4,000 का उस बेचारे ने खाना खाया वो भी कुछ नहीं मिला काम का सही काम पानी यूं हिल रहा है पानी खाना यूं हिल रहा है जिसमें रखा हुआ है वो बर्तन यूं हिल रहे हैं सोने के लिए गए कॉकरोच आ गए कॉकरोचेस आ गए बाथरूम में गए कहता मैं इधर हगू ही नहीं भाई और छोड़ो ट्रैक्स पे हगा हुआ है लोगों ने ट्रैक्स हमारे देखो इंडिया के ट्रैक्स देखो हमारे ट्रैक्स देखो इंडिया के रेलवे स्टेशन इंडिया की स्लीपर ट्रेन में बाकायदा कर्टन्स वगैरह होते हैं चादर देने के तकिया नए नए आती है शीट्स बेडशीट वगैरह सब कुछ आता है इधर कुछ भी नहीं भाई और छोड़ो वो तकिए भी उसने रेंट किया किसी से ले ले भाई और छोड़ो लाइट का निजाम देखो लाइट खराब बीच में भाई मजे की बात बताऊं हमारा वो स्टेशन ही चल के बेचारा ट्रैक्स के ऊपर चल के ऊपर चल के जा रहा है ट्रेन ऊपर आ रही है और सफाई कितनी और हमारे इनके ट्रेन रेलवे स्टेशन की सफाई देखो यार हर चीज परफेक्ट है इंडिया में सारी बातें छोड़ो यार आप उधर सफर कर रहे हो मुझे एक बात बताओ आपके सामने कॉकरोच आ जाए चलो लड़के हैं वो तो बर्दाश्त और भाई इंडिया में एक मैं पिछले दिनों देख रहा था एक ने वेज का खाता था ना उसको गलती से नॉन वेज कोई ऑमलेट शॉमलेट आ गया उस बंदे ने उसकी बैंड बजा दी उन्होंने पूरे स्टाफ ने मिलके माफी मांगी है अच्छा हाँ उधर जुर्माना भी होता है इस तरह का सफाई ना हो सफाई है ना पकड़ लेते हैं कुछ गलती ना सफाई ना जुर्माना भी होता है भाई होता है ना हाँ भाई उनके स्टाफ देखो मास्क ग्लव्स हेडबैंड जो जो चीजें उसने लगा के वो सर्व कर रहे थे ये तो लड़का था चलो कॉकरोच देख के ये चुप कर गया इधर अगर लड़की होती तो चीखे कहाँ जाती खुद सोचो यार तब भी मैं इससे अच्छा बस में सफर कर लो पाकिस्तान में ट्रेन में करो ऐसा गंद मिलेगा आपको आपका कितना पैसा दे के 11,000-12,000 रुपए एक टिकट बना है वो एक टिकट नहीं उसने 6 लिए 6800 का एक चेयर थी वो बिजनेस क्लास का रूम था बोगी जो थी उसके अंदर 6 थे एक का प्राइस था 6800 उसने 6 बुक किए 6800 मल्टीप्लाई बाय 6 करो कितने पैसे बनते हैं ये तकरीबन 40,000-45,000 रुपए उसने दिए हाँ आप समझे नहीं गौर से जाके देखो उस बंदे ने 6 बुक किए वो एक वो जो था उसके अंदर वो 6800 का था ये तो 50,000 से ऊपर 50,000 रुपए से ऊपर उसने पे किया आप जाके फिर से एक बार देखो मैं आपको तब भी बोल रहा था आप समझे नहीं हो इतना उसने 50,000 रुपए से ज्यादा पे किया उसका यार हद है वैसे यार सच में मैं बता रहा हूँ 6800 मल्टीप्लाई बाय 6 कर लो आपको रेट निकल आएगा और खाने पीने का 4,000-1,000 उसका अलग अलग है मतलब 50,000 उसके अंदर भी चाय पैसों की मिल रही है चीजें अलग मिल रही है अलग मिल रहा है कुछ ऊपर से बैठने के लिए चीजें के लिए अलग यार मुझे सच में यार मुझे जी फील होता आपका है आपका कैसे कह रहे हैं अपनी राय बताना बहुत ज्यादा ख्याल रखना तो यार।